अस्सलाम वालेकुम मेरे भाइयों, मेरे मित्रों, मेरे व्यूवर्स। मैं आज चिड़ीमारी के लिए जाल बना रहा था, तो पहला बच्चा बिस्मिल्लाह करके आगे बैठ गया है। ये देखें, ये देखें। अब हम इसे पकड़ते हैं, कोशिश करते हैं नीचे उतर जाए, क्योंकि पिंजरा तो दूर है, अभी पिंजरा भी बना नहीं। तो मैंने अपने परिंदे बाहर निकाले हुए हैं, देखते हैं क्या बनता है।